न्यू सब्सक्राइबर हैं अरुण नायक, राजू सरकार, किरण कश्यप और भी हैं जिन्होंने नाम नहीं लिखा। सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में नाम लिखिए, हम आपको टैग करेंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं आईफोन 12 और इसका कलर जो है मस्त व्हाइट में है, एकदम चांदी सा चमक, आंखों में बिंदी। सॉरी फ्रेंड्स, मैं क्या क्या बोल जाता हूँ, आईफोन देखते ही मेरे को क्या तो हो जाता है। सो फ्रेंड्स, आपका भाई जो है पहले इस्तेमाल करता है फिर विश्वास करता है। इस वीडियो में हम इसको पहले इस्तेमाल करेंगे और इसका पूरा फीचर्स को जान के उसको वेरीफाई करके आपको नेक्स्ट पार्ट में बताया जाएगा। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।